अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक माय न्यू मिनी व्लॉग। तो मैं आ जाता हूँ छत पर अपने चिक्स एरिया पर माशाल्लाह से। यहाँ पर रैबिट भाई साहब के साथ थोड़ा खेलने के बाद फिर डक्स भाई साहब शोर करने लग जाती है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पर अपने रैबिट्स को डैट दे देता हूँ। आ जाता हूँ फिर डक्स भाई साहब को खोलने के लिए। तो यहाँ पर डक्स भाई साहब आकर अपना डैट एंजॉय करने लग जाती है। तो ये यार मेरे दोस्त ने मेरे को 2 मुर्गियाँ दी थी, क्योंकि वो कहीं जा रहा है इसलिए उसने कहा अपने पास रख दे। तो उसकी एक मुर्गी कुड़ुक थी, तो मैंने अपने इनक्यूबेटर वाले अंडों पर उसको बिठा दिया। कुछ दिनों के लिए अपनी मुर्गियां मेरे को दी हुई है रखने के लिए। तो यहाँ पे ये मुर्गी कुड़ुक थी, तो मैंने अपने अंडे उसके नीचे रख दिए। तो माशाल्लाह से यहाँ पर फिर मैं आ जाता हूँ शेर की टीम को निकाल देता हूँ बाहर। माशाल्लाह से एक मुर्गी ये रही, माशाल्लाह से ये भी बहुत प्यारी मुर्गी है। तो ये भी जो है ना अभी अंडे देने लग गई है माशाल्लाह से। तो बहुत जल्द इसको भी हम कुड़ुक कर देंगे। यहाँ पे ये सारे जो है अपने एंजॉय में लग जाते हैं माशाल्लाह से। तो यहाँ पर हमारा पिजन भाई साहब भी अंडे पे बैठा हुआ है। उसके बाद मैं इन सबको बंद कर देता हूँ, अपने पिजन्स को निकाल देता हूँ बाहर। ये भी बाहर आने के साथ अपने डैड खाने लग जाते हैं, लेकिन इनकी डैड जो है यहाँ पर डक्स भाई साहब एंजॉय कर रहे हैं। ऐसे करते हैं अपने मिनी व्लॉग को एंड। अगर वीडियो अच्छी लगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब। थैंक्स फॉर वॉचिंग एंड अल्लाह हाफिज़। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा।